एक बरसाती शाम सड़क किनारे एक छोटा लड़का भीगते भीगते अपनी टूटी छतरी पकड़े खड़ा था। उसकी आंखों में डर और भूख साफ दिख रही थी। एक महिला स्कूटी रोकती है। वो जल्दी से उसके हाथ में एक बिस्किट का पैकेट थमा देती है और भीड़ में गायब हो जाती है। लड़का पैकेट को देखता है और धीरे से रोने लगता है। कुछ देर बाद एक बूढ़ी सफाई कर्मी वहां आती है, कपड़े गीले, थकान चेहरे पर। वो अपना गीला डिब्बा खोलती है जिसमें सिर्फ आधा पराठा बचा था। वो पराठा बच्चे की हथेली पर रख देते हुए कहती है, बेटा बारिश से डर मत, जो लोग रोते हैं ना, ऊपर वाला उनके लिए किसी ना किसी को भेज ही देता है। लड़का कांपती आवाज में पूछता है, तो आप क्यों आए? बूढ़ी मुस्कुरा देती है, क्योंकि आज ऊपर वाले ने मुझे भेजा है। लड़का पहली बार सिर उठाकर आसमान की तरफ देखता है और उसकी आंखों की बारिश रुक जाती है।